ज़्यादा गर्मी होने के कारण लुक एट माई फेस कॉफी आई, मुझे तो जोर नींद आ रहा था पर मैं इतना गर्मी होने के कारण मैं सो नहीं पाई। तो अभी मैंने डिसाइड किया मैं नहाऊंगी, उसके बाद जाऊँगी मार्केट और ठंडा हवा खा के आऊँगी। नहा के आने के बाद सुबह के ख्वाब से उड़ाई है, पलकों के नीचे छुपाई है, मानो न मानो तुम सोते सोते ख्वाबों में भी ख्वाब दिखाती है।